अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, तुसी इस टाइम वेखते पे यूट्यूब चैनल हारसिन पाकिस्तान ते मैं अपना तुहाडा दोस्त आतिफ हुसैन ते मैं इस टाइम मौजूदा खान तनवीर खान बलोच खान दे डेरे ते जनाब एक जानवर लेके हाजिर होए हैं। घोड़ी है भाईजान, थोड़ी मुलाकात करेंगे और डिटेल सारी लैके देने हैं। अल्लाह खैर करे सी। अस्सलाम वालेकुम खान जी। वालेकुम। क्या हाल है जी? खैरियत है? ठीक ठाक हो? तबीयत सेहत ठीक है जनाब? और मिराज अच्छे हैं जनाब? अच्छा जनाब, घोड़ी भाईजान तुसी हुण फार सेल करना चाहते हो अगे अपने शौक वास्ते? अच्छा, सब तो पहले मैं दसो भाई ए कोलों रंग केड़ा बनदा जनाब? सावा धोतिया। अच्छा, सावा धोतिया। सावा धोतिया लगदी तो तनवीर खान ही पे जी में लुकरी होवे। हां जी। अच्छा जनाब, ते और ए इस टाइम भाईजान कोई किसी काम पे लगी है या काई नहीं लगी? नहीं, सिर्फ चढ़ी दी है जी। अच्छा, चढ़ी दी भाईजान। ते हर एंगल चेक करसा है, तुहानू चढ़ी चेक करसा है, उम्र चेक करवाइने हैं और तनवीर खान एदी उम्र चेक करवा जनाब। ए देखो 5 साल जनाब? हाँ जी, नवे 5 साल। अच्छा, नवे 5 साल। स्याइयां लई वधी है, स्याइयां लई। हाँ भाईजान, उम्र तुसा चेक की थी, उस तो बाद हुण भाईजान चेक करो। घोड़ी दी कान कनौती चेक करो सब तो पहले। माशाअल्लाह, क्या बात है। मत्था जनाब तोते न की वेखो। तले जनाब सीना चेक करो। डबल बाडियां दे विच बड़ी अनमोल बादशाह चेक करो जनाब। तले सोम गामची चौड़ा सोंब जिन्होंने सर भाईजान टोपा सोंब आखने आए। उस तो बाद चेक करो जनाब घोड़ी का पट चेक करो जनाब। वेखो माशाअल्लाह। तनवीर खान अगेरे टूरे सो जनाब, थोड़ा जा पुठा चेक करो जनाब। कहीं खिलार ला। माशाअल्लाह, क्या बात है जनाब। पिछले जनाब वेखो, पूछल चेक करो। यादा जनाब, अल्लाह खैर करे। वेखो जनाब माशाअल्लाह, क्या बात है जनाब। माशाअल्लाह, बिस्मिल्लाह। चेक करो जनाब। अच्छा तनवीर खान, इस ना इंजे कोई ले जाओ, इंजे तले लाल इंजे दुड़कावना है इसनों। माशाअल्लाह, चेक करो जनाब घोड़ी दी दुड़क। माशाअल्लाह, क्या बात है जनाब। ठीक है, ठीक है, बिस्मिल्लाह। ठीक है, पूरा हटाओ खान जी। बिस्मिल्लाह, लाओ जनाब। तनवीर खान बड़ी असील शरीफ घोड़ी लगती पी, भावे बच्चे उत्ते चढ़े बत्ते। हां जी बिल्कुल। हाँ। बच्चे साढ़े बच्चे ज्यादा चढ़े। अच्छा, तुसा रुपए अंदर मैं अगर कोई बच्चे वास्ते कोई शौक करना चाहता भी अपने घर वास्ते भी बच्चों वास्ते लवनी है, एक छोटा सवार आंदा पे खान तनवीर खान होंदा। ए चेक करो माशाअल्लाह। वेखो जनाब, आई अगर टोर पो थोड़ी जी। माशाअल्लाह, तनवीर खान आप फल लेना, बा लेना, अगू थोड़ी जगह नफा टोरिया। बिस्मिल्लाह, चेक करो जनाब। माशाअल्लाह, वेखो जनाब माशाअल्लाह, क्या बात है जनाब। तनवीर खान की ए ना अनमोल छाए कर दी है। उरा हटाई आओ, उरा हटाई आओ, उरा हटाई आओ। अल्लाह खैर करे। हाँ नहीं, शायद फर्क कोई नहीं। वेखो वीवर मेरे, इस तो छोटा बच्चा साढ़े को हाई कोई ना, नहीं तो इंशाल्लाह उसे ने जड़ा गया। वेखो घोड़ी दी शराफत चेक करनी है भाईजान, सिर्फ घोड़ी दी शराफत कितनी कहन। उम्र तुम चेक करवाइए, इस टाइम कोई बड़ा बंदा नेड़े नहीं, बिल्कुल छोटा जहा सवार है। चेक कर दे पे हो भाईजान। वेखो जनाब, वेखो जनाब, एक और बच्चा चढ़ गया जनाब। माशाअल्लाह, क्या बात है। घोड़ी को नाज नखरा पूरा है, अग्गा लेना देना है नसीब की गल। इन पिछा डालन बहुत पिछा अगू परू खलोते बाल तांडर दी इन ले चल। बिस्मिल्लाह, माशाअल्लाह, क्या बात है। चेक करो जनाब। ठीक है, क्या हाल है तेरा? खैर ठीक ठाक। के ना जनाब तेरा? मोहम्मद अब्दुल्ला। ये अगे भी सवारी तू करे ना? बड़ी असील शरीफ घोड़ी है यार, अल्लाह खैर करे। अब्दुल्ला खान अल्लाह थोड़े नसीब करे ते जेड़ा भिरा लै गया इंशाल्लाह तुहानू दुआवां देसी मेरा पुत्र इंशाल्लाह। तले लाओ जनाब। खान साहब हर एंगल ते घोड़ी चेक की, टोर के चेक की, ठीक हो गया।
चुवर नु सवारी कराइए तुसा चेक करे। सब तो पहले ना मैं तुहानू मुबारकबाद पेश करी ना बड़ी असील और शरीफ घोड़ी है। ए ना कोई कुरान दे विच भी हदीस आई है ना भाई ए दा घोड़े दा जिक्र आया है, ठीक है ना। पैंतल पाक दी सवारी है, वजह ये है जिस ते अल्लाह पाक राजी होवे ना उस नु जानवर देंदा। मैं उम्मीद करे ना भाई जेड़ा फिरा ले गया ना इंशाअल्लाह ओ भी सानू दुआवां देसी। अच्छा हुन इन करो भाई इस नु ना थोड़ा जेड़ा और इथाई ने टोर फेर के ना ते चेक करवाओ जनाब। माशाअल्लाह देखो भाईजान इस टाइम थान से वधिए तो थान दी वीडियो दिखाइए, टुरदी फिरदी दी वीडियो चेक करवाइए जनाब। हटाइए खान जी। अच्छा तनवीर खान खाली है या गब्बन है? खाली है। खाली है। अगे कोई सुबह सुई है? दो सुबह सुई है। अच्छा अच्छा मैं दसो नुकरा सुंदी पई है या केड़े बच्चे देंदी पई? ए भाईजान एक मुश्का 5 किलो घोड़ा मिलाया है शोरकोट तो। अच्छा ते बच्चा सेम टू सेम पे होते गया। ठीक है। उस तो बाद उमैत मिलाया है। अच्छा वो थोड़ा जिया सेटिंग पैर धोते हुए अच्छा वो दे 3 अच्छा 5 किलो आना। अच्छा बड़ा प्यारा घोड़ा है। अच्छा दोवें बछेरे जाए? दोवें बछेरे। अच्छा एदा मतलब है अंदर दी बिल्कुल साफ है। वीवर मेरे खान तनवीर खान आखता पे इस टाइम खाली है, 2 सुबह पहले सोई है। जिहो जिहा घोड़ा क्रॉस करा वो जिहा घोड़ा सुनदी है। अग्गा नसीब अपना तुहाडा मालकां दा, लेकिन ए तनवीर खान दी गल करदे पैन बई तुसी कोई डॉक्टर लाओ घोड़ी अंदरों चेक करवा के ला जाओ। अगर घोड़ी फाल्ट होवे आवन जावन दा किराया तनवीर खान होरी दे। अगर घोड़ी क्लियर होवे तो मुड़ मेरे वीवर तुसी ला सकदे हो। अच्छा तनवीर खान सारियां गल्लां आ गईयां, सारियां हुण गल्लां रह गईयां आखिरी ए ते डिमांड वालियां गल्लां। अच्छा खान जी मैं दसो इस कोल कद चौका है गल रांदी पई विच कद वाली? कद जेड़ा तकरीबन एदा अंदाज़ा 60-61 इंच। अच्छा 60-61 इंच होसी इंच टेप मार के। वीवर मेरे 60-61 इंच दसेंदे पेन 61 न लाओ 60 ला लियो, ठीक है। 59 नहीं एक होंदी 59-60 ए 61-60 दसेंदे पेन। अस तुहानू जैनवन जेडी एदी हाइट है ओ 60 इंच दसेंदे पे। बाकी हुन तनवीर खान गल्लां रह गईयां ते डिमांड दियां ए ते कितने पैसे मांगदे पे हो? डिमांड ओ करनी है मेरी गल सुन लियो। जी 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 आजकल एक ट्रेंड चलिया वदा सन साडे वीवर ही अंदर पे भाईजान तू जानवर होंदा 6 लाख वाला ते 12 लाख मंगा भी कहंदी हो ओ पैसे मंगणे भाई मकूल ए इंजन साडे वीरावां दा शौक ही पूरा हो जावे और मकूल डिमांड हो। भाईजान अनमोल हीरा जी ठीक है। डिमांड दियां की दसणियां घोड़ी दे देवणी 8 लाख रुपए दी। अच्छा 8 लाख दे विच कोई प्यार मोहब्बत होवे सी जनाब? ते डेरेदारी बंदे आ बलोच कौम है साडी, असि मेहमानां दी इज्जत करसा पूरे बाहर। भाईजान एक होर तुहानू गल दसां बे बलोचां कोल घोड़ी खलोती है पे दिन भी असां देरेदार बंदे हैं अल्हम्दुलिल्लाह आवन वाले बंदे दी इज्जत कदर जरूर करसा। हां जी 8 लाख रुपए डिमांड है ए प्यार मोहब्बत की गुंजाइश बिल्कुल जरूर है। अच्छा ठीक हो गया एक बार तू पीछा जद घोड़ी मैं दे। हाँ वीवर मेरे चेक करो मालकां ते घोड़ी लगी हुई आई ते मालकां ते घोड़ी चाही रखी है। देखो अक्सर तोड़े कमेंट आमदन के आते फन तू जानवर की ढेर तारीफ करे ना, जो जानवर तारीफ के काबिल होंदा है तो मैं करे ना मैं इन्हें कभी नहीं की थी। देखो जनाब बिस्मिल्लाह बस बहुत बस बस बहुत बस तनवीर खान दी हम अबे एक बार मेरे कॉल जनाब आइए आओ अपना फोन नंबर दे सो जनाब। 0342 0342 79 488 व्हाट्सएप से नंबर तो बना अनमोल हीरा नहीं नहीं इस गल कोई नहीं शक अल्लाह पाक खैर करे। हाँ जी तेरा ही है बिल्कुल क्या बात है खान जी क्या बात है। हाँ वीवर मेरे साढ़े नंबर तुहाडे कोल आ गए इस वीडियो नाल तुहाडे कोल चाहने इजाजत नवी वीडियो लेके हाजिर होसां। अपना रखो ख्याल अल्लाह हाफिज पाकिस्तान जिंदाबाद।